दोस्तों, आपको अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे को दबाएं, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो मैं हूं मेघराज और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके स्मार्टफोन के अंदर फेसबुक की स्टोरी के अंदर दोस्तों म्यूजिक नहीं शो हो रहा है, म्यूजिक से रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो दोस्तों आप हमारी ये वीडियो को कम्प्लीटली ज़रूर देखें। वीडियो इन्फॉर्मेटिव के साथ साथ गाइज नॉलेजेबल भी रहने वाली है, तो आप हमारी ये वीडियो को कम्प्लीटली ज़रूर देखें। जब हम अपने फेसबुक पर जा रहे हैं और यहाँ पर कोई सी भी स्टोरी को एज ए प्ले कर रहे हैं तो उस स्टोरी के अंदर म्यूजिक साउंड प्ले नहीं हो रहा है। अगर आपके भी स्मार्टफोन में सेम टाइप का इशू है म्यूजिक साउंड नॉट प्लेइंग का, तो गाइज आप हमारी ये वीडियो को कंप्लीटली जरूर देखें। इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स आउट किया जाता है, इस प्रॉब्लम को कैसे सही किया जाता है, तो आप हमारी ये वीडियो को कंप्लीटली जरूर देखें। हमें करना क्या है, अगर आपके इसमें म्यूजिक साउंड प्ले नहीं हो रहा है तो आपको अपने ही फेसबुक ऐप के अंदर जाना है और फेसबुक ऐप के अंदर एक फीचर्स जो होता है, आपको क्या करना होता है दोस्तों, हेल्प एंड सपोर्ट का। हेल्प एंड सपोर्ट में जाएंगे तो यहाँ पर दोस्तों रिपोर्ट ए प्रॉब्लम पर आपको क्लिक करना है और आपको अपने फ़ोन को यहाँ पर रिपोर्ट ए प्रॉब्लम कर सकते हैं। इसको इस टाइप से आपको अपने फ़ोन के अंदर चेक इन करना है और आपके फ़ोन में जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम आपके सामने शो हो जाएगी। आप दोस्तों यहाँ पर आपके फ़ोन के अंदर चेक इन करेंगे तो आपके रिपोर्ट ए प्रॉब्लम का ऑप्शन आ जाएगा इस तरीके से, टेक्निकल इशू जो आ रहा है, और उस प्रॉब्लम को रिपीट प्रॉब्लम पर आपको क्लिक करना है और क्रिएट ए रिपोर्ट। आप यहाँ से अपने एक प्रॉब्लम की रिपोर्ट क्रिएट कर सकते हैं, जो भी प्रॉब्लम से रिलेटेड है इंक्लूडिंग्स कर सकते हैं उस चीज़ को। और दोस्तों यहाँ पर कर सकते हैं कि स्टोरी से रिलेटेड है, स्टोरी म्यूजिक साउंड नोट प्ले नोट वर्क नोट सपोर्टेड, बस ये करिए और दोस्तों आप यहाँ से सेंड कर दीजिए। आपकी प्रॉब्लम और रिपोर्ट हो जाएगी और आपका जो बग आ रहा है, जो प्रॉब्लम आ रही है, उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको फेसबुक वाले विदिन 24 आवर्स के अंदर आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड करा देंगे। ये प्रॉब्लम काफ़ी व्यक्तियों के आ रही है, तो दोस्तों आपने सभी कुछ ट्राई कर चुके हैं, अपने केस कुकीज सब क्लियर कर लिया है, इसको अपडेट कर लिया है, ऑल इन वन वर्क कर चुके हैं, लेकिन आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं है, तो आप इस तरीके से अपनी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ले सकते हैं। तो गाइस आपको हमारी ये वीडियो कैसे लगी, जिसमें मैंने आपको इजी वे में और शानदार तरीका समझाया है। एंड आई होप दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो एंड पसंद आई हो तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए, ऐसी ही नॉलेजेबल वीडियोस के लिए, ज्ञानवर्धक वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।